जॉ पेन, हेडेक, नेक पेन, माइग्रेन या स्नोरिंग, ये सब आपके टीएम जॉइंट से हो सकते हैं। क्या आप या आपका कोई जानने वाला इन सब प्रॉब्लम से सफ़र कर रहा है? टीएमजे प्रॉब्लम्स को चेक करने के लिए बहुत सारी एडवांस मशीनों की ज़रूरत पड़ती है, जो कि न्यू ऑर्थोडोंटिक के पास अभी उपलब्ध है। हमारे पास पूरी दुनिया से बहुत पेशेंट आते हैं इन सब चीज़ों को चेक कराने के लिए, ठीक कराने के लिए। इसलिए पेशेंट्स को हम बिना सर्जरी, बिना मेडिसिन के ठीक करते हैं। सो इन सिम्टम्स को आप इग्नोर ना करें। आज ही आकर मुझसे न्यू ऑर्थोडोंटिक क्लिनिक में मिलें।